रेलवे ट्रैक या ट्रेन की पटरियों को देखकर आप सबके दिमाग में क्वेश्चन तो आता ही होगा, भी इस पे रस्टिंग क्यों नहीं होती और ये इतनी स्ट्रांग कैसे है। रस्टिंग के लिए आप सब ये कहते होंगे भी लगातार ट्रेन चलती है इस कारण रस्टिंग नहीं होती, और स्ट्रांगनेस के लिए आप सब सोचते होंगे भी मोटी है इसीलिए स्ट्रांग है। तो ये रीजन बिल्कुल गलत है। इसको बनाने के लिए एक बहुत ही स्पेशल स्टील का इस्तेमाल किया जाता है जिसका नाम है हैडफील्ड मैग्नीज स्टील। हैडफील्ड मैग्नीज स्टील के अंदर मैग्नीज स्टील में जो मैंगनीज है वो लिक्विड अमाउंट में मिलती है और जो कि 12 से 15% पाई जाती है, जो इससे रस्टिंग प्रिवेंट करती है। साथ ही साथ कार्बन स्टील का इस्तेमाल किया जाता है जो इसे स्ट्रॉन्ग बनाता है, जिसके अंदर कार्बन 0.7 से 0.8% पाया जाता है। तो कैसा लगा ये जानकर जरूर बताइएगा।